गाइज़ आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में स्वागत है। और गाइज़ आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास एक टेक्नो का फ़ोन है और उसमें आपको साउंड प्रॉब्लम आ रही है, आपके फ़ोन में जब भी कॉल आता है तो साउंड जो है वो नहीं बजता है, या तो फिर आप जब भी वीडियो वगैरह देखते हैं अपने फ़ोन में तो साउंड नहीं आता है, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। इसका सॉल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा, जिसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिए, और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों कभी कभी इस तरीके से प्रॉब्लम आता है, यहाँ पे साउंड वगैरह नहीं बजता है जब भी हम YouTube में वीडियो वगैरह देखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप जो है अपने फ़ोन में चेक कीजिए कि कहीं आपने अपने फ़ोन का जो वॉल्यूम है उसको डाउन तो नहीं कर रखा है, यानी कि आपने अपने फ़ोन का आवाज़ जो है वो कम कर रखा है या नहीं, इसको सबसे पहले आपको चेक करना है। उसके बाद दोस्तों अगर आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम आता है, फिर भी ये प्रॉब्लम आ रही है, तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार रिबूट कर देना है। रिबूट करने से दोस्तों होता है क्या है कि आपके फ़ोन के हार्डवेयर में कभी कभी प्रॉब्लम आ जाता है, तो वो जो है वो रिबूट करने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो आप जो है अपने फ़ोन को एक बार रिबूट करके देखिए, फिर आपको ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी, फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरीके से आप सभी लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।